अंगूर के पेड़ पर एक कबूतर ने घोंसला बनाया था। उसके 3 बच्चे थे जिन्हें वो बहुत प्यार करता था। एक दिन एक तोता आया और उसी पेड़ पर अपना घोंसला बना लिया। उसके पास 2 अंडे थे। एक दिन कबूतर दाना लेने गया, तभी तेज बारिश और तूफान आने लगा। तोता तुरंत उड़कर कबूतर के बच्चों को अपने पंखों में छिपा लेता है ताकि वो भीग न जाएं। लेकिन हवा इतनी तेज थी कि तोते का घोंसला और अंडे नीचे गिरकर टूट गए। जब कबूतर लौटा तो सब देखकर रो पड़ा। तोते ने कहा, मैंने तेरे बच्चों को बचा लिया, पर मेरे अंडे चले गए। कबूतर ने तोते को गले लगाकर कहा, तूने जो किया वो सच्ची दोस्ती है।